देख रहे हो ट्रॉफी मेरे हाथ में, मुझे बेस्ट एम्प्लॉय के लिए मिला है, दैट टू फ्रॉम अ मैनेजर जो कि मेरे नाम से नफरत करता था। सोचता हूँ कमाल हो गया, जो इंसान मेरे नाम से इतनी नफरत करता था उसने आज मेरे नाम के अवार्ड के लिए सिफारिश किया है। सब कहते हैं कि मेरे मेहनत और लगन से मुझे ये ट्रॉफी मिली है, पर मैं जानता हूं कि इस ट्रॉफी के पीछे कौन जिम्मेदार है। अगर वो नहीं होता तो शायद मैं इस दुनिया में ही नहीं होता। आपने कभी फरिश्ते को देखा है? मैंने देखा है। वो फरिश्ता नहीं तो और कौन था? एक अकेला वही मुसाफिर था जो मेरे दिमाग की गलियों से गुजरता हुआ दिल में उतर गया और धीरे से आके बोला, भाई तुझे भी और सांसें लेनी है। और एक चीज का एहसास करा गया कि वो लोग भी तुम पे इश्क की बारिश करेंगे जिनमें नफरत की बारिश करने की सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड है। मैं कम इन सर। यस कम इन। Have your seat. So, Mr. Abhishek, क्या मंगवाऊं आपके लिए? What do you like to have? Tea, coffee, whiskey या champagne ही order करता हूं मैं आपके लिए फिर। Champagne से याद आया कि you know, after seeing a performance from last 6 months, the company is seriously planning to throw a party for you. मैं कुछ समझा नहीं सर। समझा नहीं? Oh, I almost forgot. You don't understand Hindi, right? So I have to tell you in English. I'm sorry, sir. What do you mean by sorry? You bloody rascal! Have you seen a performance from last 6 months? क्या चल क्या रहा है यहाँ पे? काम करने आ रहे हो या मटरगस्ती करने आए हो? I'm sorry, sir. Sorry. Sorry, my foot. Don't you have a minimum common sense, man? By the way, तुम्हें और sorry कहने की जरूरत नहीं है। मैं तुम्हें इस कंपनी से निकाल रहा हूँ। You have been fired from this company. Please, sir, don't do like this. Otherwise, I'll be in a big trouble, sir. Actually, I have lot of commitments. Commitments? Oh, really? अपने girlfriend के पीछे भागते रहना, अपने job की कोई परवाह न करना. These are all your commitments, right? Just get lost. तुम जैसे लड़के life में कभी तरक्की नहीं कर सकते. Hi baby. Happy birthday. Where were you? I was waiting since 1 hour. I'm sorry. Traffic mein phas gaya tha yaar. You should have planned accordingly. Don't you know the traffic of Bangalore? Achha wo sab choro. See what I have brought for you. I asked for a necklace, not bracelet. Kya karu is bracelet ka main? Listen, you know this job tension and all. Next time, I promise I'll get you a necklace. It's not my problem. If you don't have the capacity to maintain me, please bol do. I will find somebody else. Shruti! Don't show your eyes. Please. Do hell with you and your bracelet. Shruti! Listen to me. Shruti! Tum jaise ladke na life mein kabhi tarakki nahi karenge. हेलो मिस्टर अभिषेक। या स्पीकिंग।
I'm Sandil Murugan, manager of A to Z Finance Company. Your car EMI is due from past 3 months. If you do not pay the dues within next 3 working days, your car will be taken back. Yes, sir, I'll do it. I'll do it, sir. Thank you. Hello, Mr. Abhishek. Hey, hi. Please come. Yeah, please come. Small party with my friends, only 4 beer. तैयारी क्या आंध्रे चले गए तुम तो हमें भूल गए. Nothing like that. Actually, I was busy in some work. Busy? Only you have work. Huh? We don't have work. Huh? How many times my mom called you? I messaged you. You not responded her call. You not responded my message. I'm telling you the last time. मुझे रेंट कल तक चाहिए, वो भी मेरे घर में. नहीं तो मैं सब सामान बात थ्रो कर दूंगा. Hey, just give me some time. मैं आपको आपका रेंट दे दूंगा. अभी मैं थोड़ा मुसीबत में हूँ. अगर आप मेरा सामान बाहर फेंक देंगे तो मैं और मुसीबत में पड़ जाऊंगा. Please. ये वो तुम्हारा प्रॉब्लम है. It's none of my business. I want rent by tomorrow 11 o'clock. ठीक है? Okay, I'll try. I'm leaving. See you. Hey brother, this way. My home. I know. हेलो. हाँ अभिषेक. हाय सूरज, हाउ आर यू? आई एम गुड, हाउ आर यू? अरे यार सूरज, मैं थोड़ा मुश्किल में फंस गया हूँ यार. मुझे रेंट देने के लिए 10,000 रुपीज़ चाहिए. नहीं यार, पैसा अभी मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है. प्लीज़ गिव मी, वंस आई विल गेट इट आई विल गिव इट बैक टू यू. नहीं यार, अभी पैसा मेरे पास बिल्कुल भी नहीं है भाई. पर कल तो तुम्हारी सैलरी आई होगी. तुझे तो पता है ना, दिल्ली के नखरे. लास्ट महीने एक नेकलेस दिया था, उसका ईएमआई भर. सूरज, हेलो. दारू पियोगे? आज खुश तो बहुत होगे तुम कि मेरे पास कुछ भी नहीं है. है मैं जीरो. मेरे पास कुछ भी नहीं है, ना है घर, ना ही गर्लफ्रेंड और ना ही फ्रेंड. लोग मेरी काबिलियत के ऊपर शक कर रहे हैं. आई नो, इस दुनिया में सब कुछ आपकी मर्जी से होता है, यहां तक कि सांस लेना और छोड़ना भी. पर आज ऐसा नहीं होगा. सांस तो मैं आपकी मर्जी से लेता हूं, पर मैं छोड़ूंगा अपनी मर्जी से. और आप देखते रह जाओगे. आपको मेरी मौत की मुबारक हो. इतनी रात को कौन होगा? अभी देखता हूं. यस, क्या मुझे एक बीयर बोतल मिलेगा? हु आर यू? एक्चुअली मेरा सारा बीयर खत्म हो गया और इतनी रात में सब दुकान भी बंद है. तो भाई प्लीज, मैं कल सुबह लौटा दूंगा पक्का, क्योंकि सारा दुकान बंद है. नहीं है घर में.
मैं शराब नहीं पीता। सच बोलता हूँ भाई, गॉड प्रॉमिस, कल तुम्हें पक्का लौटा दूंगा। हेल्प ना भाई, एक बटल प्लीज। ओके, फर्स्ट एंड लास्ट टाइम, कम एंड टेक, कम। I will get the drink. भाई साहब, अब तो हो गया, अब तो मेहरबानी करके जाइए, मुझे जरूरी काम से जल्दी सोना है। ओके ब्रो, चिल, चलता हूँ। ओके, चलता हूँ। ओके। साला, इसी को बदनसीबी कहते हैं। अपनी तो किस्मत भी इतनी खराब है कि मौत भी इतनी आसानी से नसीब नहीं होती। चले थे सुसाइड करने और अब इस कुत्ते को उठाना पड़ रहा है। गाली मत करना भाई, मैं कोई रोड साइड का शराबी नहीं हूँ, आई एम एन इन्वेस्टमेंट बैंकर। आई एम सॉरी ब्रो, आई डिड नॉट मीन दैट। एक्चुअली आई एम इन ह्यूज टेंशन, इसलिए थोड़ा डिस्टर्ब हो यार। आई एम सॉरी, लेट्स ड्रिंक। ब्रो, यू मेड माय डे। You can ask me why. Ask. Why? You know what? Today I am very happy. Very, very happy. That too I, after 2 years. You can ask me why. Why? Ask. Yeah, why? Because दुआ जब कबूल होती है उसको बोलते हैं नसीब, नहीं होती है बदनसीब। और ये बदनसीब सब कुछ छुड़वा देती हैं, रिश्ते, फ्रेंड, गर्लफ्रेंड, सब कुछ। और एक दिन मजबूर कर देती हैं सांस छोड़ने पर। भाई, हर कोई मजबूरी में ही सांस छोड़ता है यार। बिल्कुल ठीक, मेरे भी मर्जी के बैलेंस शीट में मजबूरी जैसी लायबिलिटी बढ़ गई थी। सोचा जिंदगी को वाइंड अप कर लो, फिर सोचा चांद तो एक ही है, सबको थोड़ी ना मिलेगा, क्यों ना खुद के अंदर एक चांद बनाने की सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दूं। फिर और तब से मेरे भाई इन हाथों ने कितने सारे चांद बनाए, तोड़े। और एक चीज मेरे भाई, जो चांद तुमसे बनेगा ना, वो सिर्फ तुम्हारे ही बनकर रहेंगे। जिंदगी में एक ऐसा पल आता है जहां लाइफ जीरो लगता है, जीरो, ए बिग जीरो। बट जीरो की एक पॉजिटिव चीज क्या मालूम, एक के बाद अगर उसको डालते हो तो उसका वैल्यू बहुत बढ़ जाता है, और एक से पहले उसका वैल्यू वापस जीरो। उस दिन मुझे समझ पाया कि जीरो बनना भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि उसके बाद तुम एक नई जिंदगी की शुरुआत कर सकती हो। तुम्हारे पास कुछ खोने के लिए बचा ही नहीं, तुम एक नई जिंदगी की शुरुआत कर सकते हो मेरे भाई। तुम रिस्क बिना कोई टेंशन के ले सकते हो मेरे भाई, क्योंकि तुम्हारे पास कुछ खोने के लिए है ही नहीं। ओके ब्रो, जस्ट लेट मी नो, हाउ डिड यू गेट टू नो दैट यू विल बी गेटिंग बियर हेयर? शराब की नशा मुझ में ऐसी समाए
कि आंख बंद कर भी कह सकता हूँ शराब कहाँ है और शराबी कौन है। ओके ब्रो। Problems in life by killing ourselves. It may look easy कि मौत को गले लगाने से जिंदगी के सारे दर्द खत्म हो जाएंगे, पर जिंदगी का असली मजा उससे लड़ने में, तभी हम उससे जीत सकते हैं। वो एक अजीब सा पल होता है जब हम अपने आप को खत्म करना चाहते हैं, पर अगर कोई भी चीज हमें डाइवर्ट कर दे उस वक्त, तो हम शायद दोबारा से जिंदगी जी सकते हैं। Just give a second chance to your life. Just like a beer bottle in my case.